नमस्ते दोस्तों। रेस्टोरेंट के भी सूप को टक्कर मारे ऐसा सूप आज हम घर पर बनाएंगे, और वो भी बहुत ही आसान विधि से और झटपट बन जाए ऐसा सूप बनाएंगे ताकि हर किसी के लिए बनाना बेहद ही आसान हो। जिसके लिए हमने एक पत्ता गोभी लिया है। पत्ता गोभी हमने बहुत ही अच्छा और साफ़ सुथरा लिया है। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है, फिर सूखा कर लिया है। और इसे क्या करेंगे, हम थोड़ा सा कट करके इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। आपके पास ऐसा कद्दूकस करने के लिए ना हो तो आप इसे फूड प्रोसेसर में कट भी कर सकते हो। कद्दूकस करने के बाद मैंने इसे स्ट्रेनर में इस तरह से सारा पानी निकाल लिया, मतलब कि स्ट्रेनर के ऊपर रखकर इसे हाथ से दबाकर सारा इसका पानी निकाल लिया, और एकदम जैसे ड्राई पत्ता गोभी हो जाए ना, ऐसा हमने कर लिया है। तो देखिए हमारी सारी पत्ता गोभी एकदम ड्राई हो चुकी है। अब तिखास के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 2 चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, और यहाँ पर 1 चम्मच मैंने काले मिर्च का दरदरा कुटा हुआ पाउडर, 3 चम्मच मैंने लिया है कॉर्नफ्लोर, 2 चम्मच सोया सॉस और 1 चम्मच मैंने लिया है विनेगर। इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। हमने पत्ता गोभी का पानी निकाल लिया है, तो इसके लिए कॉर्नफ्लोर और मैदे की मात्रा कम जाएगी। बहुत ही संभाल कर हमें यहाँ पर नमक लेना है, और यहाँ पर 3 चम्मच जाएगा मैदा, और फटाफट से इसको हम गोले बनाना शुरू कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा देर तक रखेंगे तो ये आटा सॉफ्ट हो जाएगा। तो मैंने एक साइड तेल गरम करने के लिए रख दिया है, और ऐसे छोटे छोटे से हम बॉल्स बना लेंगे। तो गर्मा गर्म तेल में हमारे ये बॉल्स को अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे, क्योंकि आटे की मात्रा तो बहुत कम है, सिर्फ सब्जियां ही है, तो बहुत फटाफट से ये सुनहरे कलर के हो जाएंगे। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमने हाई रखा है, और ज़्यादा भी हमें इसको डार्क नहीं कर देना है, वरना पत्ता गोभी का जो स्वाद है वो खराब हो जाएगा। और देखिए 2 से 3 मिनट के अंदर ही हमारे ये मंचूरियन बॉल्स तैयार है। अब ये ड्राई बॉल्स तो तैयार है, पर हमें इसका सूप बनाना है। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ 17 से 18 ऐसे बॉल्स बने हैं, और मैंने वही पैन में 1.5 चम्मच तेल ले लिया। उसके अंदर मैंने 2 चम्मच अदरक लहसुन और मिर्च की पेस्ट लिए। आप तीखापन थोड़ा सा कम ज़्यादा भी कर सकते हो। इसे अच्छे से सौते कर लेंगे। उसके बाद मैंने बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और थोड़ी सी हरी बीन्स ले लिए। मान लीजिए ये कुछ 1 कटोरी के आसपास सारी सब्जियां हैं। इसे भी हम थोड़ा सा सौते कर लेंगे, पर गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर हाई रखेंगे। 1 चम्मच काले मिर्च का पाउडर। चाइनीज़ सब्जियां या चाइनीज़ जो भी रेसिपी बनाते तब गैस की फ्लेम को हाई रखा जाता है। यहाँ पर 1.5 चम्मच सोया सॉस और 1 चम्मच मैंने विनेगर ले लिया है, और इसे भी थोड़ा सा सौते कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने ऐसे डाइस में कट किए हुए प्याज, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी ले ली है। इसे भी इसके साथ ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पहले मिक्स कर लेंगे। फिर से मैं याद दिला दूँ कि गैस की फ्लेम को हमने हाई रखा है। यहाँ पर अब हम नॉर्मल पानी लेंगे। आपके पास अगर वेजिटेबल स्टॉक हो तो आप वो भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर 700 ml पानी लिया है, और थोड़ा सा संभाल कर नमक लिया है, क्योंकि हमने जो सॉस ऐड किए है ना, उसके अंदर भी बहुत ही अच्छी मात्रा में नमक का टेस्ट आता है। तो इसे अभी हम हाई फ्लेम पर थोड़ा सा उबलने देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा ये सूप उबल रहा है। तो इसके अंदर मैंने यहाँ पर 1.5 छोटी चमची कॉर्नफ्लोर और 1.5 से 2 चमची मैंने पानी के साथ इसे गोल कर मिक्स कर लिया, और ये सूप के अंदर हम गाढ़ा होने के लिए ऐड कर देंगे। और तुरंत हम चमचे से मिक्स करेंगे, वरना कॉर्नफ्लोर जो है तलिए में चिपक सकता है। तो कॉर्नफ्लोर डालने के बाद मैंने 4-5 मिनट तक उबाल लिया। उसके बाद जो हमने मंचूरियन बॉल्स तैयार किए थे वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे, ताकि सारा मंचूरियन बॉल्स है ना, ये सारे सूप को एब्जॉर्ब करेगा और एकदम टेस्टी बन जाएंगे। वैसे भी टेस्टी तो है, पर और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बन जाएंगे। यहाँ पर आप चाहे तो रेड चिली सॉस या ग्रीन चिली सॉस का भी यूज़ कर सकते हो। तो तैयार है हमारा मिनटों में ही बन जाए ऐसा मंचूरियन सूप, जो कि रेस्टोरेंट को भी टक्कर मारेगा, ऐसा टेस्टी है। तो एक बार से ये इजी मेथड ज़रूर से ट्राई करिएगा। और आपको ये इजी मेथड वाला सूप की रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो
तो मैं पारुल जल्दी से मिलूंगी और नई रेसिपी के साथ। हैप्पी कुकिंग, एन्जॉय।